क्या आप जानते हैं यूक्रेन और रूस के युद्ध में दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज एंटोनोव नष्ट हो गया है। तो आखिर अब दुनिया का सबसे बड़ा एरोप्लेन कौन सा है और इसकी स्पीड क्या है, चलिए जानते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे भारी जहाज एंटोनोवा एएन टूट जाने के बाद एयरबस बेलुगा अब दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो हवाई जहाज है। इसकी लंबाई 184 फीट से भी ज्यादा है। इसका आकार एक बड़ी व्हेल मछली जैसा है, इसीलिए इसका नाम एयरबस बेलुगा रखा गया है। इस हवाई जहाज का इस्तेमाल यात्रियों के लिए नहीं बल्कि ये भारी सामान को दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक बड़े ही आराम से ले जा सकता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस हवाई जहाज में 23,860 लीटर फ्यूल डाला जा सकता है। ये विमान एक बार में 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ सकता है। ये साधारण प्लेन से ज्यादा स्पीड में उड़ान भर सकता है, जिसकी मैक्सिमम स्पीड 913 किलोमीटर प्रति घंटा है। वीडियो पसंद है